हाउ टू फिक्स रेडमी गो कॉल साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपको कॉल साउंड पे प्रॉब्लम है, आपको अच्छे से सुनाई नहीं दे रहा है या तो फिर कॉल कट करके आ रहा है, ठीक है, आपके जो वॉइस है वो कट करके आ रहा है, तो आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो या वो हार्डवेयर का इशू है या सॉफ्टवेयर का, ठीक है, तो वो तो आपको बाद में पता चलेगा, लेकिन आप अच्छे से जो है वीडियो को देखिए, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर ये जो प्रॉब्लम है वो आपके फ़ोन के वजह से ही होते हैं और आपके नेटवर्क की वजह से होते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है, अगर कॉल साउंड पे प्रॉब्लम है तो कॉल को कट कर लीजिए। कट करने के बाद आपका जो यहाँ पर डिवाइस है उसको एक बार रिस्टार्ट करके दोबारा से बात करके देखिए, ठीक है। दोबारा से बात करके देखिए, अगर इस बार भी कॉल साउंड का इशू आ रहा है तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद। लेकिन अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो सेटिंग पर जाए और यहाँ पर कुछ नेटवर्क का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा, वो आप कर लीजिए। सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पर जाइए, वोल्ट इनेबल कीजिए, अपने सिम पर जाइए और प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके नेटवर्क को 4G पर सेट कर दीजिए। अगर 4G नेटवर्क अच्छा नहीं है तो 2G यूज़ कीजिए या फिर 3G, ठीक है। अगर दोनों ही ख़राब है तो 4G यूज़ कर लीजिए और वोल्ट इनेबल रहेगा तो आपको क्लियर वॉइस यहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ मोर सेटिंग पर जाइए, नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कर दीजिए ताकि पूरा रूटर यहाँ पर क्लियर हो जाए। फ़ोन पासवर्ड भर के आपको ओके करना है और नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और मैनेज ऐप पर जाना है। मैनेज ऐप पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि यहाँ पर ऐप जो है लोडिंग होने के लिए थोड़ा सा वक्त लेता है। लास्ट में ओपन हो जाएगा और फ़ोन सर्विस पर जाके इसको कर देना है फर्स्ट ऑफ ओके, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए और चेक करके देखिए, और अपना जो वॉल्यूम है फ़ोन का उनको भी इंक्रीज़ करके देखिए। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए और कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं रहेगा, ठीक है। तो अभी दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो अच्छी बात है। अगर दोबारा से वही सेम प्रॉब्लम है तो जाइए मोबाइल सेटिंग पर और यहाँ पे आप अबाउट फ़ोन पर जाके अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों इस तरह का जो इशू है कम्प्लीटली फिक्स हो जाते हैं और आपको कोई भी इशू, कोई भी दिक्कतें नहीं होगा, ठीक है। बाई एनी चांस अगर आपको ये प्रॉब्लम आते तो आपके जो ऊपर में कॉल ईयर स्पीकर है तो उसमें ख़राबी हो सकती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आप एक बार कॉल करते वक्त कॉल को स्पीकर में लेके देखिए। अगर स्पीकर में भी सेम प्रॉब्लम है तो दोस्तों हो सकती है उसके फ़ोन पे ही ख़राबी हो, तो आप दूसरे बंदे को कॉल करके देखिए, ठीक है, तो उसमें सही हो जाना चाहिए। लेकिन अगर यहाँ पे आपका स्पीकर में सही से वॉइस काम कर रहा है, ठीक है, कॉल साउंड काम कर रहा है, लेकिन आपके जो एयर स्पीकर है उसमें कनेक्ट करते ही कॉल जो है प्रॉब्लम कर रहा है, साउंड प्रॉब्लम कर रहा है, तो एयर स्पीकर का यहाँ पर चेंज करने का टाइम आ चुका है, ठीक है। तो एयर स्पीकर को आप चेंज कर लीजिए, किसी भी नज़दीकी टेक्नीशियन के पास जाके आप चेंज करवा सकते हैं आसानी से और आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाएगा। तो इस तरीके से कॉल साउंड प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।